Hey there guys, it's your boy Reaper here. Thank you so much for tuning into the Reaper's channel. Once again we are back with GTA 5. तो चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। तो जैसे कि आपने लास्ट एपिसोड में देखा था, हमने मिस्टर के को किडनैप करके रखा था और वहाँ पे उसे टॉर्चर किया इन्फॉर्मेशन के लिए। एंड आफ्टर रिसीविंग द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम मिस्टर के, हमने उस अंडर कवर एजेंट को मार दिया था। और उसके बाद भी हमें फिर से उस एजेंट का फ़ोन आया था, मिस्टर स्टीव का, और उसने फिर से बुलाया हमें ऑयल मिल के पास, जो कि हमारा मीटिंग बेस है। और माइकल एंड फ्रैंकलिन भी वहाँ पहुँचा था। लेट्स गो एंड सी व्हाट्स हैपनिंग नाउ। ये रहे साले, ये हमारा पीछा नहीं छोड़ने वाले मुझे नहीं लगता। Here's Trevor. Great! Looky, looky, huh? Bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you? Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can. Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, yeah, and our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor. Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand? Not quite. Well, can you explain that again? What I was saying! Oh, you're good. The three cunts! Listen, we need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt. हमने कुछ सुना नहीं, हमने कुछ कहा नहीं, हमने कुछ देखा नहीं। Yes, but we're corrupt in a good way. But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid. It's a major problem. And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials. Really? And where are they getting that from? Drugs. Those bastards love to sell drugs. Who doesn't? We think they're going to use this money to finance a war on our streets. And we need you boys to requisition that money for us. The bonds are leaving the terminal in an armored car. Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way. It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this. You'll be fine. Fuck you, Dave. Shit. Nice work. और नया काम दिया इन लोग ने। We're gonna be doing pat downs at the airport before those fucking clowns are done with us. Yeah, fuck you. Hey, look, man. It is what it is. Now, how the fuck we gonna get this done? I don't know. I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack them. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when. If and motherfucking when. I will keep my eyes peeled, General! Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really. Okay, तो चलो यहाँ से निकलते हैं अभी। तो बेसिकली प्लान हो चुका है अभी। तो जैसे कि आपने कटसीन में देखा, FIB एजेंट कह रहे थे कि उनके फर्म में और कोई करप्टेड एजेंट्स है और उन करप्टेड एजेंट्स की वजह से उनकी फंडिंग में कुछ प्रॉब्लम आने वाला है। तो हमें उस एजेंट की तरफ से कुछ आइटम्स चुराने होंगे, तो उसी की प्लानिंग करनी होगी। इंडस्ट्रियल एरिया से हमें कुछ आइटम चुराने हैं अभी, और उस आइटम को चुराने के लिए हमें कुछ गाड़ियाँ लगेगी, जैसे कि टो ट्रक हो गया, एक गार्बेज ट्रक लगेगा हमें, कुछ मास्क लगेंगे और कुछ बॉयलर सूट्स लगेंगे। एंड ऑल्सो विल नीड अ गेटअवे व्हीकल। Alright guys, a few more details. We'll need boiler suits and masks for this job. Garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Oh yeah. Get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off. That's it. Alright man, I got you, dawg. What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder. Bite me. तो चलो एक एक करके इंडिविजुअली कुछ इकट्ठा कर लेते हैं, बट अभी के लिए हम घर जाते हैं और जैसे ही रात हो जाएगी हम बाहर निकलेंगे गाड़ियाँ चुराने के लिए। So let's go. This is a fine automobile. Why hasn't someone sensible shot you yet?
सबसे पहले हम बॉयलर सूट्स कलेक्ट कर लेते हैं, काफ़ी इजी रहेगा, वो तो हमें परचेस करना होगा। ये रहा एम्यूनेशन, यहाँ से हमें बॉयलर सूट इजीली मिल जाएंगे। 3 बॉयलर सूट्स कलेक्ट कर लेते हैं हम तीनों के लिए। Let's pick 3 different colors for 3 people so that we can identify. ये हो गया ट्रेवर के लिए, ये हो गया माइकल के लिए, एंड दिस इज फॉर फ्रैंकलिन। लेट्स गो, निकलते हैं यहाँ से। तो रुकिए ज़रा, इन दोनों को फ़ोन करके बोल दूँ, इनको नोटिफाई कर देते कि बॉयलर सूट तो आ गए। Boiler suits can come off the shopping list. और अपना नेक्स्ट आइटम है गार्बेज ट्रक, और ये भी अपना ट्रेवर ही कलेक्ट करेगा। ओके, तो यहाँ पे एक कलेक्शन पॉइंट है, यहाँ पे गार्बेज ट्रक इस टाइम पे घूमता होगा। जल्दी से वहाँ पहुँच के उसे कलेक्ट कर लेते हैं। ओ शिट, पीछे रह गया। ये रहा गार्बेज ट्रक। अबे रोक साले, अबे ये कहाँ फुटपाथ पे चढ़ रहा है, रुक साले, नहीं तो मार दूंगा यहीं पे। अबे ये तो भाग रहा है, पकड़े इसे जल्दी। द हेल, चल निकल बाहर। ओके, तो अभी गार्बेज ट्रक मिल चुका है हमें, इस गार्बेज ट्रक को लेके जाना होगा। अभी पीछे पुलिस भी पड़ी है, पुलिस को इवेट करते हैं और जल्दी से इसे उस ऑयल मिल की तरफ लेके जाते हैं, जो अपना बेस है, मीटिंग बेस था, वहाँ पे लेके उसको ड्रॉप कर देते हैं। यहाँ पे सिक्योरली स्टोर हो सकता है ये। तो चलो, गार्बेज ट्रक तो आ गए हमारे पास में, इसे यहाँ पे पार्क कर देते ठीक से, और पार्क करते ही इन दोनों को फ़ोन कर देते, इनको बोल देते गार्बेज ट्रक आ गया। Sanitation truck's there now, so don't you bother. चलो, ट्रेवर का काम तो हो गया। ओके, सो इट्स फ्रैंकलिन टर्न नाउ, तो फ्रैंकलिन पे स्विच करते हैं हम लोग। तो हमारे पास कौन सा आइटम बचा है, भी मास्क। तो चलो जल्दी से बीच पे चलते हैं, मैंने वहाँ पे एक मास्क शॉप देखा था और वहाँ पे काफ़ी सारे मास्क है डिफरेंट, वहाँ से इजीली परचेस हो जाएगा। अबे यही कहीं देखा था रे, थोड़ा आगे जाके चेक करते। ओ ये रहा मास्क का शॉप, और अच्छा इतने रात में भी ओपन है। भाई थोड़ा मास्क दिखा ना, लेट्स चेक मास्क। तो चलिए देखते हैं कौन से मास्क हैं। ये नाइस है ये। चलो पोगो सेलेक्ट कर लेते हैं, और तीनों को हम सेम मास्क रखने वाले हैं, जैसे कि अपना कैरेक्टर पता है आपको, तो हम यही मास्क पहनेंगे। तो ये हो गए हमारे 3 मास्क तीनों के लिए। ओके, तो तीसरी चीज़ भी हमारे पास आ गई, इन दोनों को फ़ोन करके बोल देता हूँ, मास्क कलेक्ट हो चुके हैं। I handled the mask, man. Don't worry about him. ओके, तो अब टाइम है माइकल का, माइकल पे शिफ्ट करते हैं जल्दी से। चलो माइकल, लेट्स गेट अवर टो ट्रक।
I'm gonna beat you bloody. सो जा बेटा चलो. अबे ये देखो कैसे गिर गया. अबे माइकल इस गाड़ी में कहाँ बैठ गया. हमें टो ट्रक लेनी है. पता है कि अच्छी गाड़ी है बट ये नहीं चाहिए अपने को अभी. अरे इसकी लाश को तो देखो. What the hell? चलो टाइम पास बहुत हो गया माइकल. टो ट्रक ले लो जल्दी से, निकलना है हमें. ओके तो फाइनली हमारे पास सब इम्पोर्टेंट चीज़ें आ गई हैं और लास्ट आइटम यही बचा है कि हमारे पास गेट अवे व्हीकल चाहिए. जैसे कि हमारा मिशन जैसे ही कंप्लीट होता है हमें भागने के लिए गाड़ी चाहिए होगी, तो हमें एक फोर सीटर चाहिए होगी. तो हम में से बेहतर ड्राइवर तो फ्रैंकलिन ही है, तो वो गाड़ी फ्रैंकलिन लेके आएगा. बट उससे पहले टो ट्रक को पार्क कर लेते हैं यहाँ पर ठीक से और उन दोनों को भी इन्फॉर्म कर देते हैं टो ट्रक आ गया. We got ourselves a tow truck. तो चलो फ्रैंकलिन पे शिफ्ट करते हैं और अपना लास्ट आइटम कलेक्ट करते हैं जो कि है गेट अवे व्हीकल. तो हमारे फ्रैंकलिन में भी ढूंढ ली थी फोर व्हीलर. अब इस गेट अवे व्हीकल को हमें ठीक तरह से पार्क करना होगा. ठीक तरह से यानी इसको छुपा के रखना होगा किसी हाईवे के पास में. जैसे कि हमारा मिशन कम्प्लीट हो जाएगा हम इससे भागेंगे और जहाँ पर अपना मिशन एग्जीक्यूट होने वाला है उसके नज़दीक ही रखना है, इसे ज़्यादा दूर नहीं रखना है ताकि ईजिली मिल जाए हमें और पुलिस को पता भी ना चले. बेसिकली गेट अवे व्हीकल इसीलिए होती है कि पुलिस को समझ में ना आए किस में भागे, जिससे कि जल्दी से हम भाग सकते हैं. तो सिटी के आउटस्कर्ट में हमें एक स्पॉट मिला है, ये अच्छा है पार्क करने के लिए. इन दोनों को इन्फॉर्म करते हैं और इसका लोकेशन मार्क कर देते हैं. GPS उन दोनों को सेंड कर देंगे, उनको भी पता चले कहाँ पे है गाड़ी. इन केस अगर कुछ प्लानिंग में फ्लॉप हो जाए तो उनको पता चलना चाहिए गाड़ी कहाँ पे है. Hey, I got a ride for our getaway, homie. Well done. Where's it stored? Marietta Heights. All right, that's everything. I'll call Steve, tell him we're ready to move on this. And guys, हमारा ब्लिट्स मिशन का प्रिपरेशन तो अभी कंप्लीट हो चुका है. नेक्स्ट एपिसोड में हम उसका एग्जीक्यूशन करेंगे. एंड अगर आपको एपिसोड पसंद आया होगा तो डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर द चैनल. अंटिल देन, टेक केयर. बाय बाय.